जब अमीर पाकिस्तानी बिल्ली की मालकिन इंडिया की दुबली पतली बिल्ली को देखती है तो जोर जोर से हंसने लगती है। ये देखकर इंडियन बिल्ली की मालकिन को बहुत शर्म आती है और वह गुस्से में अपने घर की तरफ दौड़ जाती है। फिर वह अपनी बिल्ली को प्रोटीन शेक पिलाती है और खूब सारे अंडे खिलाती है। फिर इंडियन बिल्ली जिम में जाकर ताकतवर शरीर बनाने के लिए भारी डंबल उठाने लगती है और रोज जमकर मेहनत करती है। कुछ ही दिनों में वह बहुत ही तगड़ा बिल्ला बन जाता है और फिर वह पाकिस्तानी बिल्ले को बॉक्सिंग रिंग में मुकाबले के लिए चुनौती देता है। फिर दोनों बिल्लों का जबरदस्त मुकाबला शुरू होता है, जिसमें कभी पाकिस्तानी बिल्ला पंच मारता है और कभी इंडियन बिल्ला उसे मारता है। यह देखकर पाकिस्तानी दर्शक कहते हैं, हमारा बिल्ला जीतेगा, लेकिन इंडियन फैंस जोर जोर से नारे लगाते हैं, हमारा बिल्ला चैंपियन बनेगा। लेकिन दोनों की ताकत बराबर होती है तो मैच ड्रॉ हो जाता है। अब इसका फैसला वोटिंग से होगा। पाकिस्तान वाले अपने बिल्ले को जिताने के लिए कमेंट करेंगे और इंडिया वाले इंडियन बिल्ले को जिताने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करेंगे। देखते